भाई आपको एक चैलेंज है। क्या चैलेंज है भाई? भाई आपको ये ट्रक दिख रहा है? हाँ भाई, आपको इनको आगे स्पीड में पकड़ना है। इसमें ट्रक पकड़ना भाई साहब। भाई बहुत कठिन है यार ये तो। भाई चैलेंज तो करना पड़ेगा। भाई हमको क्या मिलेगा? आपको लाइट मिलेगी। भाई बोलो कितना मिलेगा भाई साहब? पक्का? ठीक है भाई, तो करते हैं।